ये दुनिया का सबसे खतरनाक पेड़ है। अच्छा हुआ ये बड़ा नहीं होता, वरना हम इंसानों का क्या होता। इसका नाम है वीनस फ्लाई ट्रैप। बहुत चालाकी से ये तरह तरह के कीड़ों का शिकार करके उन्हें मार देता है। जब इसकी पत्तियां खुली होती हैं तो इनके ऊपर नेक्टर होता है, जैसा कि आम फूलों पर होता है, और कीड़े इस नेक्टर को बहुत शौक से खाते हैं। जैसे ही कीड़े इसे खाने के लिए इसके ऊपर उतरते हैं तो इसमें छोटे छोटे कांटे लगे होते हैं। वो कांटे एक सेंसर का काम करते हैं। कोई भी कीड़ा उन कांटों से जैसे ही टच करता है, उस कीड़े की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है और ये पत्तियां धीरे धीरे बंद होने लगती हैं। दोबारा टच करते ही ये कुछ मिलीसेकंड के अंदर बंद हो जाती हैं और कीड़ा बाहर नहीं निकल पाता। अगले 10 दिनों के बाद जब कीड़ों के अंदर से सारे न्यूट्रिएंट्स ये चूस लेता है तो फिर से खुल जाता है अपने नए शिकार के लिए।